नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अकरम खान। द न्यूज गेट में आपका स्वागत है। इंडिया गेट के सामने द न्यूज गेट। कोरोना का चारों तरफ चर्चा है, पूरे भारत में चर्चा है, पूरी दुनिया में चर्चा है और लाखों लोग इससे इफेक्टेड भी हो गए हैं। महामारी घोषित कर दी गई है, लेकिन दिल्ली के बाजारों में और यहाँ के टूरिस्ट प्लेस में कोरोना का कोई असर नहीं है। कोई मास्क नहीं लगा हुआ है, सब बेफिक्र है, मस्त है। एक बात से भी कुछ लोग आए हुए यहाँ से। कहाँ से आए हुए आप लोग? हम उड़ीसा कालाहांडी से आए हैं। उड़ीसा कालाहांडी से? हाँ। कोरोना से डर नहीं लगता? कोरोना से डरो ना। डरो ना? कोरोना से डरो ना। कोरोना कह रहा है डरो ना। नहीं, डरो बिल्कुल नहीं। हम कोरोना को डरते हुए तो ये नहीं आती। हमका बिल्कुल डर नहीं है। ये साइकोलॉजिकल एटमॉस्फेयर अरे बाप रे। है, साइकोलॉजिकल। सिर्फ साइकोलॉजी। भारत वर्ष में हमारा कुछ असुविधा नहीं होगा। भारत में हम सब ठीक ठाक है और जो सेंट्रल गवर्नमेंट अच्छा, यानी साइकोलॉजिकल है। आप ये बोलते हैं केवल मनोवैज्ञानिक है और कुछ भी नहीं है? कुछ नहीं डरना है। नहीं डरना है? अरे पब्लिक डर रही है, सरकार कह रही है अलर्ट रहो, महामारी घोषित हो गई भाई पूरी दुनिया में। पब्लिक फ्री कसर ले रहा है। पब्लिक जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट। अरे उनको भी कुछ कह रहे तो। वो पब्लिक डरना नहीं चाहिए। कोरोना कुछ भी नहीं होगा। अच्छा, उसका असर बिल्कुल नहीं है वहाँ। और अवेयरनेस का क्या होगा? और जो बार बार अवेयरनेस कराई जा रही है। नहीं, हम लोग डर जाएंगे तो नहीं होने से भी हम लोग का इफेक्ट होगा। अच्छा, तो साइकोलॉजिकली इसलिए आ रहे हो? इसलिए आ रहे हैं कि लोगों के डर को खत्म करने के लिए, इसलिए इंडिया गेट पे घूमने आ रहे हैं। क्यों दोस्त, आ जाओ। कहाँ से आए हो? सर मैं तो औरंगाबाद बिहार से हूँ। औरंगाबाद इधर से इधर देखो। यस यस। यार, और औरंगाबाद बिहार से इधर घूमने के लिए आए हो? इस वक्त फैला हुआ है सारा कोरोना। मैं तो दिल्ली में ही रहता हूँ। अच्छा, दिल्ली में रहते हो? एक महीने पहले ही चाइना से आया फिर हूँ। आ गए यार, हम तो यहाँ पर सबकी एक महीने पहले चाइना से आए हो। चाइना से आए हो। अलर्ट रहो। चाइना से आया मेरा भाई, चाइना से आया। यस सर। खांसी वाची सब बुखार ओके भाई? सर सब ओके है ना? चेकिंग करने के बाद यस एकदम। ऐसे डरने की जरूरत नहीं, एकदम अलर्ट रहने का है। Yes, रुक जाओ भाई, बात तो करने दो, बाद में आ जाना कूद कर। हम भी अच्छा साथ ही चलो में थे। बताओ। हाँ, ठीक है, बोलो अपनी बात। हम लोग एक महीना पहले ग्वांगझाओ से चाइना से आए हैं। हाँ, मतलब 10 टाइम्स मतलब चेकिंग कराने के बाद ही इंडिया में यहाँ पे एंट्री मारे हैं। अच्छा। बहुत बार बहुत चेकिंग मतलब स्ट्रिक्टली होती थी, स्कैनिंग से लेके एवरीथिंग। फिर इसके बाद यहाँ पर आए, बट यहाँ पर देख रहे हैं सब चीज ओके है, कोई मार्क्स नहीं, कोई कुछ नहीं, सब एकदम एंजॉय कर रहे चाइना हैं। में क्या करते हो? चाइना में सर हम लोग ट्रेनिंग के लिए गए थे। ट्रेनिंग के लिए? यस, हॉलीडे कम। क्या वहां गए थे? वहां नहीं गए थे सर, वहां से 700 600 किलोमीटर दूरी पे थे। 600-700 किलोमीटर के दूरी पे थे हम। अच्छा। और जियांगसी सिटी में थे हम। तो ये बताओ कि वहां पर जो अवेयरनेस और इधर में क्या फर्क नजर आता है दोनों में? चाइना होकर आए हो आप लोग? यस यस। हाँ। वहाँ पे थोड़ा ज्यादा ही कोरोना वायरस की आप पूछ रहे हैं ना, तो कोरोना वायरस का वहाँ पे कुछ ज्यादा ही इफेक्ट है। और वहाँ पे जितने ट्रैफिक, वहाँ पर जो एटमॉस्फेयर है वहाँ की बात कर रहा हूँ, वहाँ पर क्या माहौल है? माहौल वहाँ पे बहुत ही ज्यादा गए भाई? खौफनाक है। मतलब सब सारे लोग डरे हुए हैं, कोई निकल नहीं रहा घर से वगैरह। हाँ, अब तुम बताओ जरा, अब बताओ कहाँ की क्या वहाँ- सिचुएशन है? इधर आओ, पहले तुम इधर आओ, उधर घूमते जा रहे हो। इधर बताओ, इंडिया गेट के सामने खड़े होके। वहाँ का एटमॉस्फेयर ये है कि वहाँ पर एक पब्लिक आपको रोड पे नहीं दिखेगी। हाँ, पूरा का पूरा रोड ब्लॉक है, पूरा मेट्रो स्टेशन, पूरा मेट्रो से मेट्रो पूरा रोड तक ब्लॉक हुआ है। वहाँ पे एक आदमी रोड पे आपको नहीं दिखने को मिलेगा। कोई दिख भी रहा है तो पूरा वो मास्क चलो, लगा सब कर दिखेगा। बिल्कुल ठीक बात कही। ये बात उन्होंने सही कहा कि वहां पर अवेयरनेस काफी फैलाई गई है। वहां पर इसको फैलाया गया है कि अलर्ट रहे और इसलिए वहां के जो केसेस हैं वो कम हुए हैं। एक ग्रुप और है, देखते हैं इसमें कि ये लोग क्या इधर बोलते हैं। हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ दोस्तों। यस यस, सैनिटाइजर, यस गुड। ये बहुत सही काम किया आपने। कहाँ से आए हो दोस्त? इधर देखो। Like we are from Delhi only. ओके, दिल्ली से हो? Yeah, like तो क्या यार डर नहीं लगता? कोरोना एकदम बिल्कुल बीच में। No. घूम जाओ यार, इंडिया गेट इतना बढ़िया, इसके सामने हो ना। we are taking precautions, no? हाँ, बहुत बढ़िया। दिखाओ जरा, दिखाओ दिखाओ दिखाओ, बहुत बढ़िया। ये अच्छा है, सैनिटाइजर हाथ में लेकर घूम रहे हैं ये। यस, ये देखा। और कहाँ का है ये? खादी ग्रामोद्योग का इन्होंने सैनिटाइजर। कितने का मिला ये आपको? Like I ordered it online. Like the 3 is for 350 rupees. 350 रुपीज का मिला, ऑनलाइन उन्होंने लिया है। अब ये बताओ, कोरोना से डर नहीं लगता है? क्यों ले रहे भाई? ले रहे? No. Like thing I'm preparing for UPSC, so I have read about it articles. गुड गुड गुड, बहुत बढ़िया। यूपीएससी तैयारी कर रहा हो, हिंदी तो बोल सकते हो ना? यूपीएससी No, तैयारी no. कर See, रहा हो? I'm from. You are from basically? I'm from Bangalore. You are from Bangalore. It means you know Kannada. Yeah. Okay. So what do you think about corona? Corona like कोरोना से डरो ना? नहीं. तो वो वाला नहीं है। Okay, come on. No, the thing is we have to take precautionary measures. We can't avoid it, and we don't know what is the cause and how it is transmitting still, no? So we have to like at least we should keep our hygiene. एग्जैक्टली, जो बच्चा जो केयर है वो करना चाहिए और उसी से ही सारा
बचाव होगा। और इस तरह का जो केसेज है देखिए सामने, हटो हटो आगे से, इस तरह के सेल्फी मिलेंगे और पीछे से इंडिया गेट नजर आएगा। यस, ये देखिए, ये मोड अपने आप में कमाल का है। आइए बातचीत करते हैं। हाँ कोई बात नहीं। यस, क्रिएटिव शॉट दिया जा रहा है, परफेक्ट, यस, एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया। अरे दोस्त फोटो लेते रहोगे, कोरोना आ जाएगा इसमें दोस्त। आ जाने दो। आ जाए, डर नहीं है। यस, ये है दिलदार एकदम, कोई डर नहीं है कोरोना से। क्यों, कहाँ से आए हो? अरे प्लीज भाग गए, बात नहीं करनी है। होता है, बहुत होते हैं लोग इस तरह के। देखो मैडम, मैडम कहाँ से आई हैं आप? कहाँ से आई? दिल्ली से आई। दिल्ली से। कोरोना में घूम रही है पब्लिक। सरकार कह रही है कि घूमो नहीं, भीड़ में मत जाओ, बाहर मत निकलो। अरे जब होना होगा तो कहीं हो जाएगा। ये हिंदुस्तानी, जब होना होगा तो हो जाएगा। रुक तो जाइए, भाग कर रही हैं आप। तो क्या मैसेज है पब्लिक दुनिया के लिए, पब्लिक के लिए, बेसिकली क्या मैसेज है? ये वाला कि कोरोना के ऊपर डरना नहीं, डरना नहीं है। मैं तो अभी पहली बार आ रही हूँ, लेकिन अभी इस चीज के बारे में मुझे अभी कुछ पता नहीं अरे है। कोरोना अभी पहली बार ही आया है। कौन? कोरोना। तो ये कोरोना जानती हो ना, मिस्टर कोरोना कौन है? नहीं, इस चीज के बारे में अभी कुछ पता नहीं है मुझे। अभी आपको नहीं पता? नहीं। अरे पूरी मीडिया, सरकार सब नहीं, लगे मैं हुए अभी हैं आपको गाँव बताने से- के लिए। मैं अच्छा, गाँव कौन से से गाँव से आई आई हूँ। आप? मैं यहाँ टिहरी गढ़वाल से आई हूँ। अच्छा अच्छा। जी सर। आपको मालूम है सब बंद कर दिया गया गढ़वाल में, सारे कॉलेज वाले ये सब। हाँ, हाँ जी। तो इसलिए वहाँ से बचकर आप इधर आई हैं। नहीं, वहाँ नहीं, गढ़वाल वहाँ में तो है। यहाँ तो मैं घूमने के चक्कर से आई हूँ, लेकिन मुझे क्या पता यहाँ पे कौन सी बीमारी चल रही अरे है। यहाँ कौन सी चल रही है? देखिए, बड़े इनोसेंट लोग हैं वाकई में। अभी अभी अवेयरनेस की कमी है यहाँ पर। एक फैमिली वहाँ पर खड़ी हुई है, आइए देखें। अब किधर, क्योंकि यहाँ पर इंडिया गेट पे ना अमूमन बाहर के लोग ज्यादा आते हैं। दोस्त, इतनी भीड़ में हो, कोरोना में डर नहीं लग रहा है? कोरोना क्या, कोरोना, नो फियर, नो डर। कहाँ से आए हो आप लोग? कहाँ से आए हो तो बता दो, कहाँ से आए हो? नहीं से हम लोग अक्षरधाम, कहाँ से? नियर अक्षरधाम। नहीं, अक्षरधाम में रहते हो आप या अक्षर, ये दिल्ली से ही हो ना आप? हाँ दिल्ली। अच्छा, भीड़ में कहा जा रहा है कि भीड़ में ना आए आप लोग, तो आप लोग ऐसे ही घूमते हुए आ गए हैं क्या? मतलब कोई डर खौफ कुछ नहीं है? बस मस्त है, तो कोई डर तो नहीं है अभी। यस, ये है, कोई डर नहीं है, किसी बात का डर नहीं है। तो कैसे फाइट करोगे इससे, कोरोना से? नहीं, हम लोग सेफ्टी बरत रहे हैं। सेफ्टी बरत रहे हैं? यस, प्रिकॉशन ही लेना चाहिए। क्या क्या कर रहे हैं अभी तो बताइए। गैदरिंग से दूर है, लेकिन बस खुद गैदरिंग से में दूर है, गैदरिंग में रहकर कह रहे हैं गैदरिंग से खुद में दूर हम लोग है, मस्ती कर रहे हैं। कोई मस्ती हो रही है। चलिए सर, आप किसी बताइए। हाँ बोलिए बोलिए बोलिए। किसी में सटना उठना नहीं है ज्यादा। आपस में बिल्कुल सही बात है। देखिए, जो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि जो कोरोना है ना, वो हवा में नहीं है, फिजा में नहीं है, इसलिए मास्क की भी इसमें जरूरत नहीं है। ऐसी जो मेडिकल प्रोफेशन के लोग हैं उनको N95 की जरूरत है, लेकिन जो ऐसे कॉमन लोग हैं इस तरीके से घूम रहे हैं, हाँ, हाथ मिलाना, गले मिलना, बहुत करीब होना, उससे जो इफेक्टेड है उससे तो होगा, क्योंकि ये कम्युनिकेबल डिजीज है। और दोस्त इधर आओ यार, इधर आ जाओ। देखो मैंने इनको पकड़ लिया, मुझे कोरोना नहीं है। कोरोना तो नहीं है ना भाई दोस्त? नो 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 नॉट एट ऑल। दिल्ली से हो, बाहर से हो? नहीं, दिल्ली से हूँ। दिल्ली से हो, तो बताओ यार, भीड़ में तो घूमने के लिए आ गए, सरकार मना कर रही है, मीडिया मना कर रही है, वीडियो में बताओ। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत सारे रूमर्स भी फैल रहे हैं। एक्चुअली मैं मतलब प्रिकॉशंस तो लेना ही है, प्रिकॉशंस के साथ साथ रूमर्स बहुत ज्यादा फैल रहे हैं। रूमर्स से बचना है हमें बेसिकली, और प्रिकॉशंस जो लेना है वो तो है ही हमें सेव करने के लिए। यस, क्या कहना चाहेंगे जो पब्लिक देख रही बस एक्चुअली है क्या कि आप लोग से यही रिक्वेस्ट है कि प्रिकॉशंस ज़्यादा से ज़्यादा ले, और हैंड वॉश रेगुलरली करे, सैनिटाइजर्स का यूज करे, मास्क का यूज करे। बस ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सैनिटाइजर रखा हुआ है? सैनिटाइजर है अभी मेरे पास, अभी अवेलेबल है सैनिटाइजर, मैं अपने पास रखा हुआ है मैंने। है ना? एक्चुअली मैं यूज भी कर रहा हूँ। नहीं, मेरे पास है, अभी मैं दिखा रहा हूँ। मैं अभी है ना? हाँ, कोई बात, अरे अभी दोस्त, है भी तुम्हारी मेरे बात पर यकीन कर लिया हमने, भाई की बात पर यकीन कर लिया, इसलिए जो बातें उन्होंने कही है, अलर्ट रही है। देखिए यहाँ पर भी बताइए, कोरोना से कोई डर? आप बताइए किस चीज से? क्या सोचते हैं? सरकार कह रही है, मीडिया कह रही है, मेडिकल प्रोफेशनल लोग कह रहे हैं कि आपको भीड़ में नहीं आना। हाँ, तो सर मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ज़्यादातर जो ना कोरोना के बारे में, एक तो रियल तो है कि मुद्दा तो है ही, लेकिन उसको थोड़ा बड़ा चढ़ाकर भी बताया जा रहा है। मुझे कुछ ऐसा भी लग रहा है। तो जैसे अच्छा। अभी तक तो इंडिया में ये हुआ है कि केसेस ऐसे आए हैं जो बाहर से आए हुए लोगों को ही अभी जो है कोरोना फील हो रहा है, जो भी। अच्छा, ऐसा आपको क्यों लगने लगा कि फैलाई जा रही है सारी बातें? नहीं, फैलाई, एहसास कब हुआ आपको? फैलाई तो नहीं, मतलब कुछ तो इसमें रियलिटी भी है, हाँ। पर कुछ ऐसा भी लग रहा है कि जैसे अब कुछ तो न्यूज में दिखाया जा रहा है, कुछ ऐसा भी है जो मतलब एक ही लोग 4 लोग लगा रहे मतलब हैं। आपको लग रहा है कि पैनिक क्रिएट हो रहा है? हाँ, पैनिक क्रिएट हो रहा है। लेकिन अगर इस तरीके से नहीं होगा, जिस तरीके से महामारी घोषित हाँ, कर दी वो गई तो है, है। अगर लोगों को अवेयर नहीं करेंगे तो लोगों को तो पता ही नहीं। अभी लोगों ने कहा कि हमें उसको पता नहीं, ही जैसे है। अभी हम ये भी देख रहे हैं, जैसे केमिस्ट लोग इस चीज का बहुत फायदा उठा रहे हैं
जैसे हाँ, उनको ये- मास्क ये- भेजना हाँ, चाहिए, हाँ, हाँ, तो उस मास्क को वो इतना बड़ा चढ़ाकर जो है, जो 5 रुपए का मास्क मिलना चाहिए उसको जो है 20 रुपए का, 40 रुपए का, 100 रुपए का बेच रहे हैं। हाँ, हाँ, वो उस चीज को मैं कह रहा हूँ। अच्छा तो चलिए वो तो एक फायदा क्या हुआ कि बीमारी का फायदा उठाना फायदा हो गया, वो उठाना हो गया। फायदा उठाना हो गया, लेकिन बार बार एविडेंस आ रही है कि भीड़ में ना जाए, आप भीड़ में आ गए। तो सर हम हाँ? वैसे के तो हम दिल्ली में रहते हैं, फंस गए वैसे भी हम दिल्ली में रहते हैं हाँ। सर। दिल्ली के पोल्यूशन के बारे में तो आप जानते हो। तो अच्छा पॉल्यूशन मार देगा, नहीं, उसको पॉल्यूशन को वायरस तो नहीं मार सकता, मार लेकिन फिर भी वो थोड़ा बात है बहुत कि तो असर डाल देगा। हाँ, थोड़ा हाँ। नहीं, कोई उसके असर नहीं डाल फेफड़ों सकता। असर अच्छा, कैसे डाल सकता है? हाँ, आप खुद अच्छा बताएं। कोरोना के फेफड़ों पर असर डालेगा पॉल्यूशन? नहीं नहीं बात वो नहीं है। अच्छा, बात अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि थोड़ी अवेयरनेस तो क्रिएट करनी चाहिए, लेकिन क्या बात है यार, गुड लुकिंग गुड, क्या बात है। आजकल तो हाथ में लिया हुआ गिम्बर हिम्बर सब। हाँ तो घूमने के लिए यहाँ जा गए हैं, हाँ जी, तो बताइए कोरोना क्या बताना चाहूँ सर। वो तो आप बताओगे, हमारा तो सवाल है हमारा, आप जवाब जैसे भाई बोल रहे थे इसके बारे में, जो इससे रिलेटेड जो मिथ्स है ना, वो ज्यादा ही क्या नाम है फैल रहे हैं। हाँ एक क्या नाम है एपिडेमिक है, महामारी है, क्या नाम है गवर्नमेंट ने भी इसको एक अलर्ट कर दिया हमारे को 31 तक करना, स्कूल्स वगैरह भी, कॉलेजेस वगैरह भी बंद है। तो हाँ चीज़ तो है जिससे क्या नाम थोड़ा बहुत इफेक्ट हो रहा है लोगों को, लेकिन जैसे भाई ने आप अवेयर है ना? हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। चलिए ये अवेयर है, लेकिन कुछ लोग इसमें मिले भी थे, थोड़े अवेयर नहीं थे। अब और देखते हैं, आगे चलते हैं, आइए आगे चलते देखते हैं और क्या है। आइए दूसरी तरफ पहुंचे, इंडिया गेट के दूसरी तरफ पहुंचे और एक और साहब मिले हो। हाँ क्या नाम है आपका? उमेद अली नाम है सर। हाथ मत मिलाओ, अच्छा, नमस्ते करो, सलाम करो, सत श्री अकाल करो, सब कुछ करो। ये बताओ कोरोना। सर कोरोना तो ऐसा है, ये चाइना से चला वहां से। अरे वो तो हमें भी पता है, तुम हाँ। ये बताओ कि जान रहे हो कि नहीं जान रहे हो, भीड़ में क्यों आए? ये तो ऐसे ही आ गए हम घूमने, हमने किसी से हाथ नहीं मिलाया और ना हमने कुछ किया। हम आदि बोला इधर घूमो, बताओ हाथ नहीं मिलाया, नहीं वहाँ भीड़ में आ गए। आज ऐसा था सर, हम लोग नमाज पढ़े थे जुम्मा है, हाँ, तो नमाज में भी मुसाफा नहीं किया हम लोगों ने। अच्छा अच्छा, हाँ, वहाँ पे- नमाज पढ़ी और निकल गए। हाँ बस तो भीड़ से बचो भाई। बिल्कुल जी, इंशाल्लाह चलिए जरूर। चलिए, भीड़ से बचेंगे। अब आगे चलते हैं, और क्योंकि यहाँ पर काफी लोग दिल्ली में बाहर से आते हैं, और बाहर से आने के बाद देखिए साहब एकदम, इधर भी मैडम दिख रही है मेरे। क्यों मैडम, भीड़ में कोरोना, कोरोना जानती है ना आप? कोरोना नहीं जानती? अच्छा इधर इधर देखिए, इधर कहाँ से आई आप? कहाँ से आई है? कोल्हापुर से आई तो कोल्हापुर से। अभी कोरोना के बारे में कुछ पता है आपको? है ना पता? पता है, मालूम है ना? हाँ मालूम है। तुम्हारे वो सरकार मीडिया सब बोलती है, डॉक्टर लोग बोलते हैं कि आने का नहीं है भीड़ में। हमारा ब्रदर है ना इसमें। नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि भीड़ में आने के नहीं, आप भीड़ में आ गई, बचना चाहिए। अच्छा घूमने आए आप? हाँ माता जी बताएंगे, क्यों माता जी? हम भी इधर घूमने के, भगवान का भगवत गीता का हाँ हाँ, इधर स्वाध्याय चल रहा है 10 दिन का। हम तो भगवान के लिए आए, अभी हम भगवान के ऊपर भरोसा रखा, भगवान का ही हमका ध्यान है, दूसरा बहुत कुछ बढ़िया। नहीं। देखिए हाँ? ये धार्मिक है, इस तरीके से काफी है, अपने अपने रिलीजन के ऊपर सबको भरोसा है, और लगता है कि हमारे ऊपर वाला है वो हमें बचाएगा। बचाएगा आप उतना कौन से ही। मंदिर में आए? हम इधर आनंद भवन राधा कृष्ण का मंदिर है। अच्छा कहाँ से आए? हम मुंबई से आए हैं। मुंबई से आए। तो मुंबई में डर नहीं है उधर? क्या मालूम दिल्ली अभी में तो काफी फैल गया कोरोना। आंसू आ रहे नहीं, तो अभी भगवान के ऊपर है, अपना ये कुछ नहीं, भगवान के ऊपर है, यही बात चाहिए। दोस्त कहाँ से आप? मैं पानीपत से। पानीपत से। पानीपत, दिल्ली में तो कोरोना पूरे भारत में, पूरी दुनिया में फैल रहा है, अवेयरनेस बार बार आ रही है, कहा जा रहा है कि ना आए। कोरोना देखो चाइना कंट्रोल कर रहा है, पर अभी ये इंडिया में फैल रहा है। अभी चाइना ने अभी कंट्रोल कर लिया है इसको, पर इंडिया में अभी मतलब ये ज्यादा फैल रहा है। यहाँ पे यहाँ शॉपिंग मॉल, की सिनेमा बंद कर दिए गए हैं। हाँ जी हाँ जी, और कहा कि भीड़ से जाने से बचे। हाँ जी हाँ जी। आप भीड़ में आ गए? ऐसे देखो हम तो यहाँ दिल्ली आए हुए थे, ऐसा है हम दिल्ली आए हुए थे इसलिए हम आ गए, यहाँ पे देखना था, इच्छा थी हमारी देखने की, तो हमने अपनी इच्छा पूरी की यहाँ पे आने मतलब की। कोरोना से तो अवेयर है ना सब? नहीं अभी हमने डर नहीं है कोरोना से। वैसे देखो एक जो मतलब बीमारी है उसका है, डर तो है ही हर किसी को। आप बताइए क्या करें? हमें कोरोना का कोई डर नहीं है, क्योंकि अब यहाँ अपने यहाँ वैसे भी टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो कोरोना वैसे भी खत्म हो जाएगा। और भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाने से कोई दिक्कत नहीं, ये प्रिकॉशन से एकदम निडर है, निडर है। बिंदास होकर है। कोरोना का कोई इंडिया में खौफ नहीं है, कोरोना का कोई खौफ नहीं है। देखिए आज देखिए इधर इधर सर मास्क लगाए हुए, मास्क किस लिए लगाए रखिए आप? लगा है, सब लगा है इसलिए कि वैसे और क्या अपनी भी बोले। सेफ्टी कर रहे हैं, दूसरे की भी। देखिए यहाँ पर भी लगाए हुए हैं मास्क ये। हाँ कहाँ से आए आप लोग? कोलकाता से। कोलकाता से। ये आप दोनों के बीच में फंस गई है क्या? ननद है। ये दिल्ली वाली है? नहीं, सब एक ही ये भी कोलकाता से? अरे वो तो बात ठीक है, आप दोनों ने तो मास्क लगा लिया, अभी इनको क्यों छोड़ दिया? नहीं अभी जस्ट बोली, जल्दी जस्ट। अच्छा अभी रख लिया है? हाँ। अच्छा कोरोना के बारे में तो सब पता है ना, अवेयर है। तो भीड़ में तो मना किया है, भीड़ में आ गए सब लोग घूमने।
आप बताइए, अरे आप बताइए कि भीड़ में है, ट्रेन में भीड़ है कि नहीं? ट्रेन चलाना क्या बंद कर दे? उन्होंने कहा, हाँ बोलिए बोलिए। ना, ट्रेन में जाना क्या बंद कर दे? जहाँ जिसको जरूरत है वहाँ जाएगा ही, सबसे सेफ्टी है। गवर्नमेंट एडवाइस दी जा रही है कि थोड़ा सा अवॉइड करें, तो उसमें क्या कहेंगे आप? जहाँ जरूरी काम होगा तो जाना ही पड़ेगा ना, इसीलिए आए हैं। बिल्कुल साहब, बात सही है कि इंडिया गेट जरूरी घूमना है, इसलिए आना जरूर है। हाँ बोलिए। बहुत दिल्ली आए, बहुत अच्छा लगा घूमने के लिए मकसद से, इसीलिए। और ये वायरस जो है सो बहुत जगह फैला हुआ है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन कोई भी छोड़ा नहीं है कि मैं नहीं जाऊंगी वहाँ पे। तो हम लोग को बहुत अच्छा लगा दिल्ली। चलिए, बढ़िया लगा, दिल्ली पसंद आई, इनको अच्छा लगा। आप भी कहाँ से? मुंबई से। मुंबई से आए। मुंबई से आए। तो भरोसा किसके ऊपर, कौन बचाएगा कोरोना से? भगवान है, अपना तकदीर भगवान बचाएगा, ऊपर वाला। कितना भी होने दो, कितने चीजें आने दो, अपना भरोसा रखता है ऊपर भगवान। लेकिन फिर भी जो मेडिकली जो अवेयरनेस है वो तो बढ़ानी चाहिए ना, बतानी चाहिए, प्रिकॉशंस लेनी चाहिए। हाँ, जो कोरोना के बारे में वो तो सब पता है ना आपको? पता है। बताइए क्या मालूम है? क्या मालूम पता है, बोल तो आया। कोरोना अगर किसी को अगर हो जाए तो उससे क्या करना है? उससे बचना है, उसको हॉस्पिटल लेकर जाना है। बचना है, हॉस्पिटल लेके नहीं जाना, लेके जाना है, लेकिन बचाना अपने आप, बचना अपना बचना, हॉस्पिटल लेके जाने का। कुछ लोग अवेयर हैं तो कुछ नहीं है, लेकिन जो है वो बाकायदा तरीके से बहुत अच्छे हैं और सब बेहतर तरीके से हैं। देखिए यहाँ पर सर भी आए, सर ने एकदम वो मास्क लगाया हुआ है। क्यों सर, आप कहाँ से? सर कर्नाटका से आया हूँ। कर्नाटका से। तो कोरोना से डर नहीं लग रहा है आपको? नहीं डर लग रहा है। N95 देखिए, N95 थोड़ा सा सांस लेने में दिक्कत। कोरोना के लिए नहीं, डस्ट के लिए है। ये डस्ट के लिए, लेकिन N95 ही चलेगा। अच्छा। लेकिन कोरोना से अच्छा डस्ट के लिए लगाया, लेकिन और कोरोना के लिए क्या लगाया आपने? वो भी हो सकता है, वो भी चलेगा। एक पन दो काज, two kill two birds with one stone। यस। चलिए, बहुत अच्छा। अब ये बताइए, कोरोना को लेकर आप क्या सोच रही हैं? आप बताइए, कोरोना को लेकर क्या सोच रहे हैं आप? कोरोना से गड़बड़ नहीं है, भीड़ में आ गए आप? भीड़ से नहीं है, we have to be careful with sanitizers and washing hands, that's all we can do। अच्छा, अभी क्या हुआ कि दिल्ली में काफी फैल गया, काफी आसपास फैल गया है, तो उसके लिए आप क्या प्रिकॉशंस ले रहे हैं? आपने क्या क्या किया? आप कुछ बोलिए, बताइए। चलिए, आप बोलिए, आप बताइए। प्रिकॉशंस तो यही है मेरे लिए। अच्छा, लेकिन आपके लिए है, लेकिन वैसे मास्क की जरूरत नहीं है इसमें, क्योंकि ये टच करने से, हाथ मिलाने से या कपड़ों से सबसे फैल रहा है। बाकी सब चीजों तो अवेयर है ना। तो सैनिटाइजर लिया आपने? It's with us, हमारे सारे बस में सैनिटाइजर है, सबके पास इधर है। अच्छा, तो अब ये बताइए क्या मैसेज है पब्लिक के लिए, क्या बोलना चाहेंगे? क्या क्योंकि बहुत ज्यादा अगर प्रिकॉशन लेंगे तो कई बार पैनिक क्रिएट ना हो जाए। It is being panic created, that's all, but there is no harm in it. Corona ours is 132 crore population, around 132 crore population, but it has affected only 70 or 80 people. So it is not a mass disease. बहुत तेजी से ये मल्टीप्लाई होता है। चाइना में भी ऐसे ही हुआ था, शुरू में बहुत छोटा हुआ था, लेकिन उसके बाद बहुत तेजी से हुआ है। But the people should be aware of cleaning their hands often. Exactly. पब्लिक को अवेयर होना चाहिए, थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। स्वच्छ रहना। स्वच्छ रहना चाहिए, स्वच्छ रहना चाहिए, और स्वच्छता ही बचाव है। इंडिया गेट के साए में आपको कोरोना वायरस के बारे में जानकारी देते हुए, पब्लिक से बात करते हुए, और जो पब्लिक आई है वो कितनी अवेयर है या नहीं है, उन सब के बारे में आपको सारी बातें बताते हुए अब आगे चलते हैं, देखते हैं कि और पब्लिक क्या सोच रही है और कहां से आई है और क्या सोचना है कोरोना वायरस के बारे में। आइए, तो देखिए साहब, अलग अलग तरीके से कोलकाता से आए हैं, मुंबई से आए हुए हैं, क्योंकि भारत अपने आप में एक बड़ा शहर है। देखिए फोटो भी इधर खिंचना, सर भी यहाँ पर है। क्यों सर, कहाँ से हैं आप? यहीं से, दिल्ली से ही जी। तो बार बार एडवाइस दी जा रही है कि भीड़ से बचें, तो कोरोना है, क्या कहेंगे? कोरोना है, लेकिन एक्चुअली हम लोग फॉरेनर्स को ज़्यादा ध्यान में दे रहे हैं। फॉरेनर्स से ही ये फैल रहा है ज़्यादा, और अभी तक इंडिया में काफ़ी फैल चुका है। इंडिया में फैल चुका है, लेकिन अभी तक इंडियंस के बीच में उस तरह का ये नहीं आया है। और जैसा हमें सलाह दी जा रही है कि कम से कम 3 फीट की दूरी रखनी है, तो हम लोग वो मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, यानी भीड़ अब इतनी है, अगर किसी को एक पता ही नहीं चल पाएगा कि किसका है किसका नहीं है, तो ऐसे में क्या सिर्फ भीड़ की दूरी से ही मेंटेन करना है? क्योंकि भीड़ इतनी ज्यादा है यहाँ पर, वो तो 3 फीट सवाल पैदा नहीं होता। करीब तो आना ही पड़ेगा। बिल्कुल करीब तो आना ही पड़ रहा है। और दूसरी बात ये है कि
सैनिटाइजर यूज करो, आप साथ में रखो, सैनिटाइजर रखो, मास्क रखो आप। तो वैसे हम इंडियन वाले हैं, इससे कुछ नहीं होने वाला। अच्छा, कुछ नहीं हो रहा, सॉलिड है एकदम सॉलिड है। धरती से जुड़े चाइना से हुए ज्यादा आदमी सॉलिड है हम लोग। हैं। धरती से जुड़े हुए हैं, सॉलिड है, कुछ नहीं होने वाला। कुछ नहीं होगा। जी। यस, धरती से जुड़े हुए कुछ नहीं होने वाला। ये है, ये भी अपने आप में, क्योंकि जिनकी अंदर से रेजिस्टेंस पावर स्ट्रांग है उनके ऊपर ये देर से इफेक्ट डालेगा। मैडम खड़ी है, बहुत तल्लीनता के साथ फोटो खींच रही है। देखिए मैडम ने अभी तक मुझे देखा ही नहीं है, ना ही मुझे अभी रिकॉग्नाइज किया। मैडम कैसा फोटो आया ये बताएं। अच्छा आया। चलिए ये बता दीजिए, कोरोना के बारे में आप जानती है? कोरोना देखिए कुछ कह रहा है कोरोना। आपके कहाँ है हस्बैंड, बताइए। ये इधर बताइए, इधर देखिए कोरोना इसमें कुछ कह, कोरोना के बारे में जानती हैं आप? हम लोग इधर तो अभी आया ही नहीं है। अच्छा, कहाँ से आई हैं आप? हम लोग आए हैं आरा से। कहाँ से? आरा से, आरा बिहार से आया। तो हाँ, वहाँ नहीं आया, लेकिन धीरे धीरे करके काफी जगहों पर वो हुआ है। तो आप अवेयर हैं उससे, कोरोना से, कि कोरोना क्या है? कोरोना वायरस, कोरोना। हाँ बताइए, आपको पता है या नहीं पता? नहीं पता है अभी नहीं पता? हम लोग तरफ आया ही नहीं तो पता ही नहीं। अच्छा, चलिए कोई बात नहीं। देखिए है धीरे धीरे करके, क्योंकि अभी और अवेयरनेस बढ़ाने की जरूरत है। क्यों मैडम, कहाँ से हैं आप? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में कौन से? पुणे। पुणे से। तो पुणे में तो काफी अलर्ट है, और पूना तो अपने आप में इससे पहले भी बहुत बड़ी एपिडेमिक फैली थी, और पूना काफी अलर्ट रहा था। मैं बात कर रहा हूँ 1897 के आसपास की, बाल गंगाधर तिलक के जब समय था, उस समय। थोड़ा इधर से आ जाए, इधर भी देखिए, मैम घूम लीजिए। अच्छा, आप कोरोना के बारे में क्या कहेंगे? कोरोना डू यू नो कोरोना वायरस के बारे में? तो सबसे पहले आपको क्या प्रिकॉशन लेना है? सबसे तो हाथ साफ रखने हैं। अच्छा, हाथ साफ रखने हैं या दूर से प्रणाम करना है? दूर से प्रणाम करना है? नहीं, हाँ, दूर से प्रणाम करना है। अच्छा, कितना दूर से? 1 किलोमीटर दूर से? नहीं, इतना नहीं। बहुत ज्यादा दूर हो जाएगा। अच्छा, इसके अलावा और कुछ आपने मीडिया में, अखबारों में कुछ पढ़ा, देखा? सब कुछ नहीं, वो मास्क लगाना है। अच्छा, चलिए, कभी मतलब काफी हद तक काफी कुछ पता नहीं है। आपका कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा कम है इसमें। हाँ। क्यों दोस्त, आप बोलो, कहाँ से? महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र, पुणे से आप भी? हाँ। अच्छा, आप बताओ कोरोना के बारे में। कोरोना तो क्या, कोरोना फैमिली का वायरस है, कोविड-19 नाम से। मेडिकल इंफॉर्मेशन दुकान खोलते ही पता लग जाता है इनकी अपडेट है। अब ये बताओ, प्रिकॉशंस क्या ले रहे हो? वो हाथ रेगुलरली साफ करने, सैनिटाइजर से क्लीन करते रहना। अगर पानी आपने वगैरह लिया? हाँ है ना, आपने लिया? तो कुछ रखा हुआ है? हाँ। नजर तो नहीं यार, बैग में हाथ में तो लेके नहीं है। अच्छा ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट ने ये भी कहा है, एडवाइजरी में कहा है कि भाई दिल्ली में शॉपिंग मॉल्स और ये सब बंद है। हाँ। ठीक, भीड़ से भी बचे। भीड़ से तो आप बचे ही नहीं। हाँ, तो भीड़ से बचे नहीं है, लेकिन भीड़ में देखो अभी घूमने जब आए थे तब इतना ये नहीं था, मतलब उतना सीवियरिटी नहीं थी पहले से। आए हुए क्या? हम 4-5 दिन हो गए, 4-5 दिन हो गए यहाँ पे। 4-5 दिन हो गए, तो 4-5 दिन में काफी पैनिक क्रिएट हो गया और सोच भी रहे कि वापस चले जाए। सोच रहे हैं अभी, सोचना अभी। वैसे दूरी 5-6 फीट की कम से कम बनाए रखते हैं, जहाँ तक हो सके, जितना हो सके उतना। अच्छा, लेकिन यहाँ तो सबकी 1 फीट की भी नहीं है। यहाँ तो अभी आप आ गए तो थोड़ा बात कर रहे हैं, तो अच्छा, वरना सब दूर चल रहे थे, कोई करीब नहीं था। क्यों दोस्त? भाई हाँ तो हाँ, सब दूरी सब बना के रखे हैं। दूरी बना के रखे। कितनी? लगभग 5 फीट तो है। 5 फीट की? कोई कह रहा है 3, कोई कह रहा है 5। नहीं, हम जब जहाँ भी हम घूमे प्रिकॉशंस रखी है। कोशिश करें थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करें ताकि वो। अच्छा, ये हवा में है या सरफेस में है? ये सरफेस पे ज्यादा है, हवा में नहीं है। बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है, हवा में ये बिल्कुल नहीं है। ये उनमें से नहीं लगता, छूने से, कपड़े में, इन सबसे फैलता है। ये बात बिल्कुल सही है, और आप भी अलर्ट रहिए इसमें। बार बार मैं आपको कह रहा हूँ कि कोरोना वायरस हवा में नहीं है, लेकिन अलर्ट रहिए, पैनिक क्रिएट नहीं है। इससे पहले भी मैंने प्रोग्राम किए थे, आप चाहे तो देख सकते हैं उनको। डॉक्टर मोहसिन वली का किया था, जो पूर्व राष्ट्रपति के डॉक्टर थे। उन्होंने बाकायदा बहुत खोल कर डिफाइन किया, अच्छे से बताया है कि कोरोना वायरस क्या है। एक मैडम पीछे खड़ी है। मैडम आप कहाँ से? दिल्ली से हैं। आप भी कहाँ से? दिल्ली से हैं। आप दिल्ली से हैं, तो कोरोना वायरस के बारे में तो पता होगा आपको? बिल्कुल सर, पता है। बिल्कुल कह रहे हैं। अच्छा, क्या क्या पता है? 2 बातें मुझे बता दीजिए, मुझे भी शायद पता लग जाए। कोरोना वायरस तो खांसने से होता है। अगर खांसते टाइम अपने मुंह पे हाथ लगा के, अगर वो टिश्यू पेपर लगा के खांसा करिए, तो कोरोना वायरस और किसी को नहीं हो सकता है। बिल्कुल एकदम अपडेट है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सही, बहुत सही। आप भी आइए, आपके साथ ही है? नहीं सर, यूपी से आए हैं। अच्छा, यूपी से आए? जी। कहाँ आ गए भैया भीड़ में? भीड़ नहीं है, हमारे इंडिया में ऐसा कुछ नहीं होगा। धूप होने लगी है, कोरोना कुछ नहीं कर पाएगा सर। कोरोना कुछ नहीं कर पाएगा। कोरोना कुछ नहीं कर पाएगा। चीन में ही प्रभावशाली रहेगा। हमारे चीन में ही? हाँ, हमारे इंडिया में नहीं हो पाएगा। चीन के अलावा और भी कई मुल्कों में फैल चुका है। फैल चुका है। अच्छा, अफवाह है?
चलिए और एक लेडी है इनसे हाय Hello. हाय व्हाट डू यू थिंक अबाउट कोरोना Corona? या कोरोना वायरस Well, I think it is something we should be careful about and stay safe. But I don't worry too much when I'm traveling. do you know how to treat Just keep my hands washed all the time and use sanitizer and try not to travel too much. And, good yeah. she knows good information you're from which country Sweden. स्वीडन Yes. ओके स्वीडन से आए हैं सारी इंफॉर्मेशन उन्होंने बताई साहब कि कैसे प्रिकॉशंस लेने हैं और इस तरीके से काफ़ी लोग यहाँ पर हैं और मेरे ख्याल से ये साहब कुछ फॉरेनर्स भी हैं अब तो खैर फॉरेनर्स कम हो गए लेकिन पहले फॉरेनर्स यहाँ पर काफ़ी आया करते थे पब्लिक अब धीरे धीरे कम हो गई क्योंकि जब हम आए थे तो अच्छा खासी भीड़ थी काफ़ी लोग थे और लेकिन फिर भी अच्छा खासे लोग यहाँ पर हैं और अपने अपने तरीके से कहाँ से मैम कहाँ से सूरत से. सूरत से आए चलिए सूरत से गुजरात से आई हैं आप अब ये बताइए कि यहाँ पर जो कोरोना वायरस है उसके बारे में क्या सोचती हैं कुछ कोरोना के बारे में तो मालूम है ना Obviously. हाँ कोरोना वायरस हाँ. ठीक है तो कोरोना वायरस से आप प्रिकॉशंस ले रही हैं क्या क्या करना है क्या नहीं हाँ ले रही हूँ. अच्छा सैनिटाइजर से बार हाथ क्लीन करना, हाथ वॉश करना. एडवाइस कीजिए कि भीड़ में ना आए आप भीड़ में आ गए हाँ बट देन आई नो मेरे को किससे क्या डिस्टेंस मेंटेन करना है अच्छा कब क्या. अच्छा Yeah. ये चली जाइए इन्होंने ये बात कही है तो खैर बहरहाल इसलिए आप भी अवेयर रही है जो प्रिकॉशंस हमने बताए हैं अपने पहले प्रोग्राम में भी आपको बताए थे हमने डॉक्टर्स ने बाकायदा तरीके से ये सारी बातें बताई हैं आप भी ध्यान रखिए डिस्टेंस मेंटेन करिए छींक नज़ला बुखार कुछ अगर ऐसा होता है या सांस लेने में तकलीफ होती है तो फौरन टेस्ट कराइए पैनिक क्रिएट मत होइए मतलब डरिए नहीं उससे डरिए नहीं अगर आप प्रिकॉशंस लेंगे सही तरीके से तो शायद आप बेहतर तरीके से अपने जीवन का निर्वाह कर सकते हैं और डरिए मत मेडिकल भी आपके साथ है सरकार भी आपके साथ है ऊपर वाला भी आपके साथ है इसलिए फिट रखिए आज के लिए इतना ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा नमस्कार